हेलो फ्रेंड्स, आप मीटर के अंदर देख रहे होंगे इंजन चेक लाइट। ये क्यों आती है? खासकर सीएनजी गाड़ियों के अंदर। जो गाड़ियाँ आफ्टर मार्केट सीएनजी फिटेड होती है उनके अंदर ये बार बार चेक लाइट आ जाती है। तो ये आफ्टर मार्केट सीएनजी गाड़ियों के लिए एक कॉमन प्रॉब्लम है। अगर गाड़ी के अंदर कोई भी एक मेजर चेंजेस नहीं आ रहा है तो आपको घबराना नहीं है। ये कॉमन फॉल्ट होता है, छोटा मोटा एरर होता है और आप सर्विस पे इसको चेक करवा के रिमूव करवा सकते हो। और मैंने एक वीडियो डाल रखी है इसको घर पे ही कैसे रिमूव करना है। आपको इस वीडियो में जाकर आप इंजन चेक लाइट को रिमूव कर सकते हो आसानी से। थैंक यू।